जब हड्डियों से आए टक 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 की आवाज़ तो समझिए कि अपनी हड्डियों में बहुत प्रॉब्लम है। वहाँ चल रही है टक टक। वो टक टक इसलिए कि कैल्शियम की कमी हो जाती है। और जब गर्मी बहुत हो, ताकत वाली चीज़, देसी घी नहीं खा सकते, मलाई मक्खन कुछ नहीं खा सकते, देसी घी में भूनकर पंजीरी नहीं बना सकते, तो ये गर्मियों में हम क्या करें कि खसखस को लें, खसखस को रोस्ट कर लें, बिना घी डाले 1 चम्मच भी। कोई भी देसी घी, मतलब कोई भी नहीं, देसी घी तो एक ही होता है, कोई भी ऑयल नहीं डालना। ये है तिल, वाइट तिल, ठीक है। सफ़ेद तिल ले लेने हैं, इनको बस इतना फ्राई करना है, रोस्ट, बिल्कुल रोस्ट, बस के भुज जाए, क्योंकि ये कच्चे नहीं हमेशा भून के खाने चाहिए। और अब ये है तिल। तिल को तो पता ही है, तिड़ तिड़ होने लगे तो समझ लीजिए कि तिल हमने भून लिए हैं, बिल्कुल सिम गैस पर। ये नहीं कि तेज़ गैस पर हम लोग जल्दी जल्दी कर लें, तो वो ऊपर से काले हो जाएंगे मगर बीच में से रहेंगे कच्चे। कच्चे नहीं रखने हैं, फ्राई करने हैं। इसमें भी बेहद वाला कैल्शियम होता है। हड्डियों की टक टक जो है, जो हमारी नसों में प्रॉब्लम है, जैसे हमारी गर्दन में भी दर्द है, हमारी नसें बहुत ज़्यादा पेन करती हैं, फुल बॉडी की, है ना। एक उम्र के बाद, जैसे अब तो क्या ही कहीं 40 के बाद ही अगर केयर नहीं करते, कैल्शियम नहीं लेते बाहर से, तो प्रॉब्लम होती है। अब कैल्शियम की टैबलेट कितनी ही खाएं, तो उससे बेहतर है पुराने वाले तरीके ही आजमाए जाए। सिर्फ 3 चीज़ें, खसखस, खसखस इतनी के जितनी खसखस ले उससे दुगने हो जाएं तिल, और उससे जितनी ये हो जाए चीज़ें, उससे दोगुने फूल मखाने। बस इनको ड्राई रोस्ट ही करना है। ये देखिए, पहले वाइट था, ऑफ वाइट कलर, थोड़ा थोड़ा पिंकिश होने लगा। बस मेरे को तो इसको जब मैं फ्राई कर रही थी तो मेरे को अच्छी अच्छी खुशबू आ रही थी, बहुत अच्छा लग रहा है बनाते हुए, क्योंकि फैमिली का ध्यान रखता है। मगर बच्चे क्या करते हैं, बच्चों को ना बनी बनाई चीज़ें ज़्यादा पसंद है, वो इन चीज़ों में बिलीव नहीं करते। अच्छा, फिर दे भी दें तो बच्चे भूल जाते हैं, क्योंकि ऑफिस में जाना, सिंपल सादा खाना खा के पहुंच जाना ऑफिस, फिर ऑफिस में दोपहर को खाना। काम तो भैया जो है सो है, ऐसा नहीं है कि बच्चे काम करते हैं तो ठीक है, काम भी बहुत है, काम का बर्डन बहुत है। उसके दिमाग के लिए खसखस बेहद ज़रूरी है। ये मैंने खसखस भी को भी फ्राई कर लिया है। और सफ़ेद तिल, अब आ गई है फूल मखाने। फूल मखाने मैंने दुगनी मात्रा में डाले, जितनी खसखस दुगने तिल। अब आप हिसाब लगा लीजिए, 50 ग्राम अगर खसखस है, या खसखस जो भी बोलते हैं, और उसमें 100 ग्राम तिल और 200 ग्राम फूल मखाने। फूल मखाने मेरे से एक ये गलती होगी कि मैंने जल्दबाजी में सारे ही डाल दिए, मेरे को आधे डालने चाहिए थे। तो अब ये हो रहे हैं फ्राई भी सिम गैस पर। अगर तेज़ गैस पर कर देते हैं, बाहर से तो सिक जाते हैं मगर अंदर से बस इनको पता चल जाता है, खुशबू तो बहुत अच्छी आती ही है। तो जब इसको हम पकड़ के दबा के देखेंगे ना, फिर पता चलता है कि ये अच्छे से हो गए। तो एकदम से दबाने से क्रंच क्रंच सा होता है। कई बार हम क्या करते हैं कि बच्चों को ना ऐसे ही, जैसे इनको फ्राई किया कर, ड्राई रोस्ट ही करना है। हाँ, अगर सर्दियां हैं तो घी डाल के फ्राई कर लें, तो इसमें बाद में हल्का सा नमक डाल दें, तो बच्चों को नमकीन की जगह भी दे सकते हैं। भैया हम तो अपने कबीर के लिए इसको रख लेते, तो वो बहुत उसको पक्का किया हुआ है, वो एक समय में खाता ही खाता है, और गिन के कि बहुत ज़्यादा नहीं खाने। तो कहता है बस मेरा पेट हो गया फुल, नमकीन की जगह ये वाला। ये नहीं कि बच्चों को हर चीज़ खाने को मना करेंगे, बच्चे वही खाएंगे। बच्चे का भी मन होता है, बड़ों मगर हमें बच्चों को हेल्दी भी खिलाना है। ये नहीं कि रोज़ के रोज़ बाहर का खाना, बिल्कुल भी नहीं। हमारे बच्चों ने तो भैया पूरा प्लान बना रखा है, बाहर का कब, अगर बाहर गए हैं तो फिर खाना ही है। चलो कभी एंजॉय हो जाता है, चेंज हो जाता है। ये देखिए, अभी दबाया, ऊपर से तो हो गए मगर अंदर से थोड़ी सी सीलन टाइप लगती है, ये चबा चबा के नहीं खा सकते। हाँ, आप इनको रात को पानी में या दूध में भिगो दें, फिर इसको खा लें, बिल्कुल सॉफ्ट।
इसकी खीर भी बनाई जा सकती है, नमकीन सब्जी भी। वाओ, नया आइडिया मिल गया, इसकी सब्जी भी बनाएंगे किसी दिन। नमकीन सब्जी, सब्जी नमकीन ही होती है, इसकी खीर बनाई जाए तो क्या मस्त। ऐसे फूल मखानों को या तो भिगो दें, रात को 1 घंटा पहले पानी में भिगो दें, दूध में भी भिगो दें, बस फिर उनकी खीर बनाए, तुरंत वाली खीर तुरंत बन जाती है। ये देखिए अभी हल्की सी है, अभी भी है हल्का सा। अभी इसको ज़्यादा से ज़्यादा 5 मिनट से 6 मिनट के बीच बीच में ये सिम गैस पर अच्छे से हो जाते हैं। बस अब आपने 3 चीज़ें ही डाली हैं, देख ही लिया है आपने 3 चीज़ें, खसखस और सफ़ेद तिल। बिना घी है ना, घी नहीं है तो ये गर्मियों में ले सकते हैं। अब भैया अगर आपका मन है, इसको ऐसे ही आप किसी यार में एयर टाइट डिब्बे में डाल के रख लो मिक्स करके, जब आपका मन हो दूध के साथ आप खा सकते हैं। जिनके दांत हैं भाई वो तो खा लेंगे, मगर ये मैं स्पेशल बना रही हूँ अपने मदर इन लॉ के लिए। हमारे मम्मी और प्रभु जी के भी थोड़ी दांतों में दिक्कत है तो उनके लिए। अब मैं इसको क्या करूँगी, देखिए ये वाह अब हो गए हैं, ये देखिए, ये देखो हो गए ना, हाथ से ही ऐसे। अगर आपको लगे देखो अब हो गए हैं, मगर फिर भी हमने एक ही चेक किया है, 2-4 और चेक करके अच्छे से पता चल जाएगा। थोड़ी देर फिर कढ़ाई तो गर्म है ही, थोड़ी देर इसमें भी छोड़ देते हैं। तब तक जो दूसरा सामान हमने पहले रोस्ट किया है उसको हम मिक्सी में डालकर बारीक कर सकते हैं। उसका तो सिर्फ 5 मिनट का ही काम है, 5 मिनट भी कहाँ 2-3 मिनट लगते हैं। बस लाइट ना जाए, लाइट गई तो भैया सब बंटा धार। तो बस बना रहे हैं, साथ साथ कर रहे हैं एंजॉय। और तब तक मम्मी ने शुरू कर दिया इधर के लाओ मैं ये इसको छोटी मिक्सी में डालकर कर लेती हूँ। तब तक मम्मी हो गए इधर बिज़ी। मैंने कहा तब तक थोड़ी देर के लिए और फूल मखाने हो जाएं, थोड़े कड़क करके हो जाएंगे, क्रंची क्रंची वाले। बस मम्मी को तो भैया इजीली काम चाहिए, उन्होंने कहा मेरे पास पकड़ाओ मिक्सी, मैं यहीं कर देती हूँ। बुज़ुर्ग हमारे साथ जब रहते हैं ना, हम उनके साथ रहते हैं, थोड़ी सी भी हेल्प कर दें मेरे को तो भैया बहुत पसंद है, बहुत अच्छा लगता है। इसी बहाने उनका टाइम पास हो जाता है, साथ में उनका आशीर्वाद भी मिल जाता है, वो भी खुश हो जाते हैं। तो कह रहे थे कि मेरे लिए तेरे को कितना ताम झाम करना पड़ता है। मैंने कहा कोई बात नहीं, कोई समय ऐसा था यंग एज में, तो जब मम्मी कहती कि चाय बना लो, मैं चाय बनाने के लिए किचन में चली आती तो पता चलता कि मम्मी तो गेट लगाकर बाहर निकल गई। तो मैंने धीरे से जाकर बाहर गेट खोल कर देखना। तब हमारी भी शादी नई नई थी, बाहर जाते भी थोड़ा अजीब लगता था और घर भी बहुत दूर दूर हुआ करते थे। अरे मम्मी तो किसी के घर भी नहीं जाती, शुरू से आदत है, कभी भी आज तक किसी के घर जाके हमने गॉसिप वाला काम कभी नहीं किया कि चलो मम्मी भी जाती है मैं भी जाऊं। अब मम्मी ये कर रही, फूल मखाने भी भाई, ठीक है जी, साथ साथ बातें भी। और देखना कि मम्मी कहाँ चली गई। जब तक फिर मैंने अंदर आना, चाय बन जानी, 2 कप चाय मेरी और मम्मी की। बाकी तो देवर भी काम पे, पति श्री भी काम पर, पति देव और फादर भी काम पे, मैं और मम्मी घर में। बाहर निकलना 5 मिनट में चाय बन जानी। तो मम्मी आप कहाँ गए थे, मम्मी ने लिफाफा भर के लाना कि मैं साथ ही था, थोड़ी दूर एक कॉलोनी से दूसरी कॉलोनी तक सड़क तक जाना। वहाँ से उन्होंने ब्रेड के पकोड़े, है ना, ब्रेड एंड पकोड़े वगैरह ले आने, चलो चाय के साथ। तो वो भी समय था जब तुरंत भाग जाते चिल्लाते खाने के लिए। अब वही माँ है, अब नहीं चल फिर सकती ज़्यादा, घर में इतना ही कर देते हैं, कितनी खुशी होती है। मैं तो ये उनको रोज़ याद कर दिलाती रहती हूँ कि आप कितना भाग भाग के काम कर लेते थे, तो क्या हो गया, नहीं हो रहा, अब जितना कर रहे हो काफ़ी है। अब ये देखिए खसखस, मैं बार बार बता रही हूँ, खसखस और सफ़ेद तिल और ये फूल मखाने ड्राई रोस्ट करने के बाद इसको कर लिया है हमने अच्छे से मिक्स। बस यही काम है, मिक्स। भैया जिनको डायबिटीज़ है तो वो तो ऐसे ही ले लें। अगर आपको लगे कि ये तो फीके फीके लग रहे हैं, चलो वो इसमें शक्कर चीनी जो डालना चाहे डाल सकते हैं। वैसे क्योंकि बादाम अखरोट तो चलो इतने नहीं, मगर बादाम तो गर्म
इसलिए वो ना ही डालें। ये 3 चीज़ें ही काफ़ी हैं। और ये एयर टाइट डब्बा स्टील का। अब मैं इसमें ये सारा पैक कर दूँगी। अब इसमें डाल के रख लूँगी। भैया मैं तो लूँगी इसको ऐसे ही। इसको आप दूध में डाल लो, गरम दूध लिया उसमें डाल लो। जो बिना चीनी के दूध लेते हैं तो वो भी खा सकते हैं, ऐसा बुरा भी नहीं है, 1 चम्मच ही तो खाना है। तो अब भैया मैंने इसमें भर के रखना शुरू कर दिया, क्योंकि अब इसको एयर टाइट करके रखेंगे। 1-1 चम्मच तो पक्का ही लिया जाए। तो मेरे को लगता है कि 15-20 दिनों बाद आपको हड्डियों की प्रॉब्लम है जो काफ़ी हद तक ठीक हो जाती है। और ये जो खसखस है इसका तो दिमाग के लिए बहुत ही बहुत फ़ायदा है। ऑफिस जाने वाले बच्चे, स्कूली बच्चे भी, बुज़ुर्ग भी इसको सब ले सकते हैं। तो मैं तो कहूँगी भैया आप ज़रूर से ज़रूर इसको बनाएं, खाएं और 15 दिन तो लगातार खाएं, रिज़ल्ट देखें। अगर किसी को कई बार कोई चीज़ हैवी हो जाती है वो 2 दिन में 1 ले लें, नहीं डेली ले सकते तो 2 दिन बाद। ये नहीं कि बना लिया और रख दिया, ऐसे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। सुबह उठे डिब्बे को देखा माथा टेका नहीं, इसको तो भाई प्रैक्टिकली करना पड़ेगा। आपको दूध के साथ ही ले, बहुत फ़ायदा है। आजमाएं। अगर किसी को जो पसंद आए मेरा ये वाला ब्लॉग सबको फ़ायदा दे तो कृपया कमेंट ज़रूर करें। पहले तो देखकर कमेंट करें, फिर आप इसको ट्राई करें, फिर मेरा वीडियो ढूंढकर मेरे को ज़रूर बताएं कि आपको ये कैसा लगा। जय श्री कृष्णा, राधे राधे। कमेंट ज़रूर करें जी। जय श्री कृष्ण।